चारधाम की यात्रा को रोका गया। उत्तराखंड में भारी बारिश के अलर्ट के चलते चारधाम यात्रा को 24 घंटे के लिए स्थगित कर दिया गया है। मौसम विभाग ने 29 जून से 1 जुलाई तक के लिए रेड अलर्ट जारी किया है, जिससे हालात और भी गंभीर हो सकते हैं। भूस्खलन की घटनाएं पहले ही कई जान ले चुकी है और कई लोग अब भी लापता हैं। प्रशासन ने एहतियात के तौर पर यह कदम उठाया है ताकि कोई नई अनहोनी ना हो। एसडीआरएफ और राहत दल मौके पर तैनात हैं और स्थिति पर लगातार निगरानी रखी जा रही है।